हेलो व्यूअर्स, सिंपल फूड्स में आपको स्वागत है। आज हम सिंपल फूड्स में बनाएंगे पेपर रसम। सर्दियों का मौसम चल रहा है, खांसी सर्दी की प्रॉब्लम सभी को रहती है। ये पेपर रसम को आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, हेल्थ के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। बहुत ही आसान तरीके में ये पेपर रसम बनाएंगे, आप भी ज़रूर ट्राई करके आपको कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलिए पेपर रसम बनाना शुरू करेंगे। फर्स्ट हम इमली को भिगो के रख लेंगे। अब एक जार ले लेंगे, इस जार में 20 से 30 कड़ी पत्ते ऐड कर लेंगे, 10 से 12 लहसुन के कली ऐड कर लेंगे। ये लहसुन की कली मैं छिलके से डाल रही हूँ, आप चाहे तो छिलका निकाल के भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता थोड़ा सा बचा के रख लेंगे लास्ट में डालने के लिए धनिया पत्ते को। अब ऐड कर देंगे 3 से 4 मीडियम साइज टमाटर। अच्छा सा टमाटर लाल रहना चाहिए, तभी टेस्ट अच्छा रहेगा। टमाटर को ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, मोटा मोटा कर करके डाल लीजिए। अभी टमाटर ऐड करने के बाद 1 टेबलस्पून ज़ीरा और 1 टेबलस्पून काली मिर्ची ऐड कर देंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद अभी मिक्सर जार का ढक्कन लगा के इसको ग्राइंड कर लेंगे। ज़्यादा बारीक पीसने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा दरदरा ही पीस लेंगे। इसी तरह पीसने के बाद अब एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद 2 टेबलस्पून जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ये ऑयल को अच्छा सा गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद 3 से 4 सूखी मिर्च, 10 से 12 कड़ी पत्ता ऐड कर लेंगे। फ्राई कर लेंगे कड़ी पत्ते को और सूखी मिर्ची को। ये फ्राई करने के बाद ग्राइंड करके रखे हुए ये पेस्ट को ऐड कर लेंगे। टमाटर सारे इंग्रेडिएंट्स डाल के बना के रखे हुए ये पेस्ट को ऐड कर लेंगे। अब ये पेस्ट ऐड करने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के चलाते हुए इसको अच्छा सा कच्ची स्मेल जाने तक फ्राई करना है। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ताकि मैं अपलोड करेंगे तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। 2 से 3 मिनट के लिए ये पेस्ट को फ्राई करने के बाद हम खट्टा निकाल के खट्टे को ऐड करना है। इसी तरह थोड़ा सा और पानी डाल के खट्टे को निकाल लीजिए। हाथ से भी निकाल सकते हैं, आप चाहे तो छाननी से भी छान के खट्टे को निकाल सकते हैं। अब एक खट्टे को ऐड कर देंगे। इमली का खट्टा थोड़ा सा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। हम साउथ इंडियन है इसलिए थोड़ा खट्टा ज़्यादा ही खाएंगे। आप खट्टा नहीं पसंद करेंगे तो थोड़ा खट्टे की क्वांटिटी कम करके डाल सकते हैं अपने हिसाब से। अब इसमें 2 से 3 ग्लास पानी ऐड कर लेंगे। पानी की क्वांटिटी देख के आप एडजस्ट कर लीजिए। अब ये पानी ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छा सा पकने देना है। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। अब जैसा नमक खाते हैं वही हिसाब से नमक को ऐड कर लीजिए। अब थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता ऐड कर लेंगे। वह ऐड करने के बाद ये बीच में चलाते हुए पेपर रसम को अच्छा सा पकाना है। एक बार चख के देख लीजिए, आपको नमक कम लगेगा तो और थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए। नमक, खट्टा और खार आप एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा लास्ट में हम ये रसम पाउडर ऐड कर लेंगे। वो होममेड रसम पाउडर है, आप कोई भी ब्रांड का रसम पाउडर यूज़ कर सकते हैं, बिना रसम पाउडर के भी बना सकते हैं। बार मिक्स कर देंगे और 1-2-3 मिनट के लिए पकाएंगे अच्छा सा रसम पकने तक। 8 से 10 मिनट के लिए रसम को अच्छे सा पकाना है। पकाने के बाद गैस को ऑफ कर देंगे। ये रसम बनके तैयार हो गया है। देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है पेपर रसम बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, सर्दियों के लिए बहुत ही हेल्थ वाइज अच्छा है। ये रसम को आप चावल के साथ, इडली के साथ भी सर्व कर सकते हैं। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।